press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हैं SPT790। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं डिस्कवरी मैनकाइंड फार्मा की एक दवा जो कि आपको खांसी में काफ़ी अच्छी रिलैक्स देगी। दोस्तों यदि आपको बहुत दिनों से खांसी आ रही है या फिर आपको और भी कोई समस्या है जैसे अस्थमा है या फिर और भी कोई रोग है जो कि आपके श्वास से संबंधित है, तो उस केस में सिरप का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों इसका जो पेरेंट कंपनी है मैनकाइंड है और उसके डिवीज़न इसका मैन्युफैक्चर करती है जिसका नाम है दोस्तों डिस्कवरी फार्मा। डिस्कवरी फार्मा तो आप जानते होंगे, इसकी बहुत सारी दवाएं आती हैं जैसे नूराकाइंड प्लस हो गया, गोल्ड तो नूराकाइंड इसका आता है मैनकाइंड का, लेकिन नूराकाइंड प्लस जो आता है ये डिस्कवरी फार्मा की आती है। डिस्कवरी फार्मा की और भी बहुत सारी दवाएं हैं जैसे मैग्नेट हो गया, मैग्नेट 80 करके कुछ आता है टैबलेट, यानी बहुत सारी दवाएं आती हैं जो कि काफ़ी अच्छी रिस्पॉन्स देती हैं। दोस्तों उसी कंपनी की दवा है जिसका नाम है कोडी स्टार। यदि आपको खांसी आ रही है या फिर और भी श्वास संबंधित कोई बीमारी है तो इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों इसका दिखाते हैं आउटलुक कैसे दिखता है। आपको दिख रहा है, थोड़ा हम अंधेरा कर लेते हैं फिर आपको दिखेगा ठीक से। देखिए दोस्तों, ये देखिए इस पे लिखा हुआ है कोडी स्टार, ये देखिए, और इसका जो फार्मूला है वो भी आपको हम बता रहे हैं। पहले इसका आप इंटरफेस देख लीजिए कैसे दिखता है। ये सिरप कुछ इस तरह से दिखता है, पूरा देख लीजिए इसका आप। और इसका बताते हैं कि इसमें फार्मूला क्या क्या है और कैसे आपको रिस्पांस देगी। तो दोस्तों इसमें जो पहला फार्मूला पड़ा हुआ है वो कोडीन है, कोडीन फास्फेट, और उसके बाद में दूसरा जो फार्मूला पड़ा हुआ है क्लोरफेनिरामाइन है, और जो कि कोडीन फास्फेट इसमें पड़ा हुआ है 10 mg में और क्लोरफेनिरामाइन है वो 4 mg में पड़ा हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा आपको रिस्पांस देता है। यदि आपको खांसी आ रही है, बलगम वाली खांसी आ रही है, बलगम वाली खांसी में काफ़ी अच्छा रिस्पांस देता है आपको। दोस्तों बता देते हैं इसका प्रयोग कैसे करना है आपको। तो इसका प्रयोग आपको 2 टाइम करना है। यदि आपको कम खांसी आ रही है, अगर ज़्यादा खांसी आ रही है आपको, तो 3 टाइम भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, सुबह दोपहर शाम में, तीनों टाइम इसका प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों। और बात कर लेते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की, क्या क्या इसके गुण हैं। तो आपको बता ही चुके हैं कि यदि आपको खांसी आ रही है या फिर श्वास संबंधित कोई भी बीमारी है तो उस केस में इसका प्रयोग कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके एमआरपी की। एमआरपी इसकी कितनी है तो दोस्तों इसकी एमआरपी 98 रुपीज़ यानी 98 रुपये। इसे आप किसी भी मेडिकल स्टोर से जाके आसानी से परचेज कर सकते हैं। दोस्तों इसका फार्मूला बहुत अच्छा है। जैसे पहले कोरेक्स आ रहा था, बट वो कुछ किसी कारणों से गवर्नमेंट ने उसे बैन कर दिया है और वो आपको नहीं मिल पा रहा है प्रेजेंट टाइम में। आपको मार्केट में मिल भी रहा है तो वो कोरेक्स डीएक्स के नाम से मिल पा रहा है, बट जो ओल्ड वाला आता था कोरेक्स जिसमें कोडीन होता था, लेकिन कोडीन वाला कोरेक्स अब नहीं मिल पा रहा है आपको। तो उस केस में आप इस सिरप का प्रयोग कर सकते हैं यदि आपको उस सिरप से अच्छा लाभ मिल रहा था तो। दोस्तों इसका प्रयोग बच्चे भी कर सकते हैं और जो एडल्ट हैं वो भी कर सकते हैं, जो बुजुर्ग हैं वो भी कर सकते हैं। दोस्तों जो लोग 15 साल से 14 साल से ऊपर के हैं उनको 10 ml आप पिला सकते हैं 3 टाइम। जो 14-15 साल से कम है उन्हें आप लगभग 7 ml पिलाइए, और जो बच्चे 5 साल से कम के हैं उन्हें आप 5 ml दे सकते हैं। 6 महीने से ऊपर के हैं तो उन्हें 5 ml आप दे सकते हैं। 3 टाइम प्रयोग करना है, चाहे बच्चे प्रयोग करेंगे या बूढ़े प्रयोग करेंगे, 3 टाइम प्रयोग करना है यदि उनको खांसी ज़्यादा आ रही है। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके और भी क्या गुण हैं। तो आपको हम पहले ही बता चुके हैं किस तरह से इसका प्रयोग करना है और कौन कौन सा आपको लाभ पहुंचाएगा। और दोस्तों इसकी एमआरपी थोड़ी हाई है, और जैसे जो अदर सिरप आते हैं उनकी अपेक्षाकृत कुछ एमआरपी उसकी हाई है, 98 रुपीज़ है, लेकिन दोस्तों इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा होता है, पीने में अच्छा लगता है। और भी कई सारे सिरप आते हैं जैसे लाइफ स्टार का आता है, और भी थोड़ा उसका स्वाद जो होता है कड़वा होता है, पीने में थोड़ी उससे प्रॉब्लम होती है, लेकिन उसका भी रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा होता है। यदि आपके वहाँ पे कोडी स्टार नहीं मिल पा रहा है तो उस केस में उस सिरप का भी प्रयोग कर सकते हैं। लाइफ स्टार का आता है, और भी कई सारे जो कंपनी हैं वो मैन्युफैक्चर करती हैं कोडीन फार्मूले की, और काफ़ी अच्छा रिस्पांस देता है। दोस्तों यदि आपको किसी भी सिरप के प्रयोग से यदि आपको लाभ नहीं मिल पा रहा है तो इस सिरप का प्रयोग कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा आपको रिस्पांस देगा। दोस्तों इसका जो मैन्युफैक्चरिंग डेट होता है और जो एक्सपायरी डेट होता है उसके जो मध्य में अंतर होता है, लगभग ये 1 से 1.5 साल का अंतर होता है। यानी मैन्युफैक्चरिंग डेट जो हमारे पास में जो इस बैच का उपलब्ध है वो 1/2018 का है, यानी जनवरी 2018, और ये दिसंबर 2019 में एक्सपायर होगा। यानी लगभग इसका जो है लगभग 1.5 साल से भी एबव है, यानी 2 साल में 1 महीने थोड़ा कम है, यानी 1 साल 11 महीने। इसे आप देख के खरीद सकते हैं। आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे जाएं तो वहाँ पे देख लें कि सिरप एक्सपायर ना हो, आप ध्यान से उसके एक्सपायरी डेट को देख लें, मैन्युफैक्चरिंग डेट को देख लें, कब का ये मैन्युफैक्चर हुआ है, कब तक इसकी डेट जो है वैलिड है, यानी कब ये सिरप एक्सपायर होगा।
दोस्तों काफ़ी अच्छा रिस्पांस देता है। यदि आपको खांसी आ रही है तो उस केस में आप प्रयोग कर सकते हैं। सूखी खांसी आ रही है या फिर सूखी खांसी आ रही है तो उस केस में थोड़ा कम आपको रिस्पांस पहुंचाएगा, लेकिन यदि आपको बलगम वाली खांसी आ रही है तो काफ़ी अच्छा आपको रिस्पांस देगा। दोस्तों इसका आपको बता ही चुके हैं, डिस्कवरी फार्मा की दवा है, जो पेरेंट कंपनी है मैनकाइंड है। ऊपर डिस्कवरी लिखा रहेगा, नीचे आपको मैनकाइंड लिखा रहेगा इसमें, और इसे आप किसी भी मेडिकल स्टोर से जाके परचेज कर सकते हैं। दोस्तों इसके साथ में अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है तो कुछ टैबलेट्स का भी प्रयोग कर सकते हैं, जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में अपने अपलोड कर दिया है। आप हमारे प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हैं, मैं आई बटन पे लिंक भी दे दूंगा, वहाँ पे भी जाके आप देख सकते हैं उस सिरप का, सिरप नहीं, टैबलेट का किस तरह से उसका प्रयोग करना है और उसके साथ में इस सिरप को कैसे हम ले सकते हैं। दोस्तों टैबलेट को आपको 2 टाइम खाना है और इस सिरप को आप 3 टाइम पी सकते हैं। टैबलेट का वीडियो हमारे प्रीवियस वीडियो में है और आई बटन पे आपको लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। दोस्तों इस सिरप को लेके आपके मन में कोई प्रश्न है, कोई विचार है, कोई सुझाव है तो कृपया कमेंट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे लिखिए, मैं उसका उत्तर आपको जरूर दूंगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।